और ये सामने बॉर्डर आ गया। मेरे ख्याल से कैमरा बंद कर दूंगा आगे जाके। क्या खूबसूरत रोड है यार, दोनों तरफ ग्रीनरी, दरख्त लगे हुए हैं रोड के किनारे और स्मूथ ट्रैफिक है। मैं एक दफ़ा यहाँ पे रात को आया था और लोग ऐसे पागलों की तरह चला रहे होते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आज हमारा ट्रिप है फ्रॉम कनाडा टू यूएस बाय रोड ऑन मोटर बाइक। मैं आज सुबह निकल गया था और तकरीबन 2 घंटे लगे हैं, 2 से ढाई घंटे लगे हैं। नायग्रा फॉल्स के एरिया में पहुंचा हूं। आपने पहले नायग्रा फॉल्स का एरिया मेरी पहली वीडियो में देखा होगा। और बस फिर अभी जाके बॉर्डर क्रॉस करेंगे और इट्स गोना बी माय फर्स्ट बॉर्डर क्रॉसिंग ऑन अ मोटरसाइकिल, सो आई होप एवरीथिंग वर्क्स आउट। और बॉर्डर क्रॉस के बाद फिर मैं जा रहा हूँ अपने भाई के घर जो कि है ऑरेंज कनेटिकट में, और वो मज़ीद तकरीबन 5-5.5 घंटे की ड्राइव है। तो शुरू के जो यहाँ का सेक्शन था इट्स मोस्टली हाईवे और सेम थिंग आफ्टर बॉर्डर मोस्टली हाईवे। तो ट्राई टू सी जो उसमें आपको दिखाने वाला हुआ। और वंस वी गेट क्लोजर टू कनेटिकट वहाँ पे बड़ा अच्छा खूबसूरत एरिया स्टार्ट हो जाता है। तो इस ट्रिप में प्लान ये है कि कनेटिकट एक्सप्लोर करेंगे, आपको थोड़ा वो दिखाएंगे, न्यूयॉर्क विज़िट करेंगे। इफ यू एंजॉय दिस टूर एंड डू सब्सक्राइब एंड लाइक द चैनल, सो लेट्स गो टू द बॉर्डर। अगर आपने मेरी वो नायग्रा फॉल्स वाली वीडियो देखी है, आपको ये वाला एरिया याद होगा। ये नायग्रा ऑन द लेक टाउन। और आज यहाँ पे लॉन्ग वीकेंड है, विक्टोरिया डे लॉन्ग वीकेंड है। तो बेसिकली जो क्वीन ऑफ कनाडा या क्वीन ऑफ इंग्लैंड जो है, जो कि कैनेडियन क्वीन भी है, उनकी बर्थडे है मंडे को। तो उसकी वजह से लॉन्ग वीकेंड हॉलीडे और आप क्राउड देखें। तो यहाँ से बॉर्डर जो है वैसे तो 15 मिनट की ड्राइव है, लेकिन क्योंकि ये ट्रैफिक है उसकी वजह से वो दिखा रहा है जी 35 मिनट्स। ये बॉर्डर जो है रेनबो ब्रिज वाला, या यहाँ से कैनेडियन साइड से अमेरिकन कई बॉर्डर्स लगते हैं जो कि ओंटारियो की साइड में। मैंने तकरीबन ऑलमोस्ट सारे बॉर्डर्स जो है प्रीवियसली क्रॉस किए हुए हैं। आपको कैनेडियन पासपोर्ट पे वीज़ा की ज़रूरत नहीं है, तो इस वीज़ा ऑन अराइवल भी नहीं है। मतलब आपका ये है कि वो आपका पासपोर्ट स्कैन करते हैं और आपको ऑटोमेटिकली 6 मंथ्स की एंट्री लग जाती है। लेकिन मोटरसाइकिल पे मेरी पहली बॉर्डर क्रॉसिंग है, तो मुझे ये नहीं पता कि इस कैन बी एनीथिंग डिफरेंट, बट लेट्स सी। थोड़ा सा नर्वस भी हूँ, बट दिस गोना बी अ गुड एक्सपीरियंस आई गेस, इंशाल्लाह। तो ये रोड आ गई है नायग्रा ऑन द लेक। तो अभी बॉर्डर का नहीं सोचते, एंजॉय करते हैं सीनिक रोड। ये साइन आ गया सामने, ब्रिज टू यूएस है। तो वो जो ब्रिज है वो जा रहा है लिविंगस्टन ब्रिज पे, हमने जाना है रेनबो ब्रिज। तो हम जाएंगे टुवर्ड्स द फॉल्स, तो वो है लेफ़्ट साइड पे। यहाँ से रेनबो ब्रिज पे जाने का मकसद ये है कि वहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त खूबसूरत सीन होगा। आप बाइक पे हैं तो फॉल्स का
जो व्यू होगा वो डिफरेंट होगा, वरना बॉर्डर क्रॉस करने के तो हम वहाँ पे लिविंगस्टन से भी क्रॉस कर सकते हैं। ये जो सामने आप ब्रिज देख रहे हैं ये है लिविंगस्टन ब्रिज, जो कि दूसरा ब्रिज मैं जिसकी बात कर रहा था। यूएस, वो सामने यूएस की बॉर्डर, तो रेनबो ब्रिज भी अब यहाँ से थोड़ा सा ही आ गया। रेनबो ब्रिज पे मोस्ट लाइकली यहाँ पे इतनी ट्रैफिक वैसे नज़र नहीं आ रही, तो मोस्ट लाइकली रेनबो ब्रिज पे ट्रैफिक होगी। उसकी वजह ज़्यादातर लोग इसलिए यूज़ करते हैं ऑब्वियसली कि आपको जो वहाँ से बड़ा खूबसूरत एक फॉल्स का व्यू आता है वो देखने को मिल जाता है। अदरवाइज़ बॉर्डर क्रॉसिंग सबकी तकरीबन एक ही जैसे आप कहीं से भी जाएँ। तो बाकी अब सिर्फ ये रह गया है कि बाइक वाला सीन के बाइक पे पहली दफ़ा आई डोंट थिंक कि कोई इशू होगा, लेकिन वही बात है कि फर्स्ट बॉर्डर क्रॉसिंग ऑन द मोटरसाइकिल, तो और वो भी यूएस कनाडा के, तो इंशाल्लाह कोई मसला तो नहीं होना चाहिए। तो लेट्स सी, अल्लाह खैर करेगा। ये जो आपके सामने ब्रिज नज़र आ रहा है ये है रेनबो ब्रिज। इसको हमने क्रॉस करना है और इसके बिल्कुल पीछे यहाँ से शायद नज़र नहीं, हाँ यहाँ से नज़र नहीं, अब नहीं नज़र आ रहा, पहले फॉल्स का व्यू था। ये क्लिफ्टन हिल जो यहाँ पे मेन टूरिस्ट अट्रैक्शन, आपने वो नायगा वाली वीडियो अगर नहीं देखी तो चेकआउट करें। ड्यूटी फ्री आ गई है और ड्यूटी फ्री क्रॉस करते ही फिर राइट टर्न है टुवर्ड्स द यूएस बॉर्डर। रेनबो ब्रिज टू यूएसए। फर्स्ट बॉर्डर क्रॉसिंग ऑन मोटरसाइकिल। और वो सामने देखें क्या ज़बरदस्त व्यू है फॉल्स का। आपको यहाँ से अमेरिकन फॉल भी नज़र आ रही है, कैनेडियन फॉल भी नज़र आ रही हैं, और कैनेडियन साइड है सारी। और ये सामने बॉर्डर आ गया। मेरे ख्याल से कैमरा बंद कर दूंगा आगे जाके। Well,
country of citizenship? Oh, What country are you a citizen of? Canada. Where are you headed to? Orange, Connecticut. What are you doing there? Visiting family friends. How long are you going to be in the United States? About 5-6 days. Anything to declare coming in today? Anyway. Anything to declare coming in today? Have a good day. Thank you, sir. So border crossing हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह. So we can officially say welcome to New York. इन्होंने कोई ख़ास सवाल नहीं पूछे. Obviously मुझे ये बस ये था कि बाइक पे शायद कोई प्रोसीजर डिफरेंट हो. I've never done this, so for me it was you know, something that might be मैंने ऑनलाइन रिसर्च की थी. It should have been a standard procedure, in which it was. तो अल्हम्दुलिल्लाह बॉर्डर इज़ डन. अब यहाँ से गैस अप करते हैं आगे जाके थोड़ा, एंड देन वी विल हेड टुवर्ड्स ऑरेंज कनेटिकट. ये आप देख रहे हैं यूएस साइड पे इतनी ज़्यादा टूरिस्टी उन्होंने नहीं बनाई हुई स्पॉट्स. यहाँ पे पार्क है, बहुत खूबसूरत पार्क है, जैसे आपको लेक फॉल्स का व्यू नज़र आता है. सामने कसिनो है और दैट्स प्रीटी मच इट. लेकिन कैनेडियन साइड पे, जिसने आपने भी थोड़ी देर पहले देखा था, दे हैव द काफ़ी बड़ा फॉल्स के साथ उन्होंने अच्छा एरिया बनाया हुआ है. उसके अलावा क्लिफ्टन हिल स्ट्रीट. तो बस आके गैस डलवाते हैं एंड देन टू ऑरेंज कनेटिकट. तो बॉर्डर क्रॉस कर लिया है, गैस अप कर लिया है. यहाँ से आगे तकरीबन 5.5 घंटे की राइड है और मोस्टली एक्सप्रेस वे. तो फिर मैं ये क्रॉस करता हूँ फटाफट, और फिर जब सीनिक रोड आएगा आपसे वहाँ पे मिलते हैं. और मैं चाह रहा हूँ कि दिन में पहुँच जाऊँ, ताकि क्योंकि जो ऑरेंज कनेटिकट के जैसे जैसे आप करीब जाते हैं काफ़ी अच्छे रूट्स हैं, लेक्स साथ में आ रहे हैं. सो लेट्स ट्राई टू गेट एज सून एज पॉसिबल बिफोर डार्क पॉसिबली, एंड फिर मिलते हैं वहाँ पे. चेक करें यार, क्या खूबसूरत व्यू है. यहाँ पे जो मैंने नोट किया है, पहले भी आया हूँ कई दफ़ा कि आप कनेटिकट की साइड पे आएँ अगर, या फिलाडेल्फिया की साइड पे, तो
सीधा फ्लैट रोड नहीं है, बीच पे जो है थोड़ी बहुत सी हिल्स हैं, तो रोड ऊपर नीचे लेफ़्ट राइट, तो काफ़ी एक्टिव ड्राइविंग है। कई रूट्स हैं यहाँ पे आने के। अगर आप सीधा I-90 लेते हैं तो ऑब्वियसली ये सब स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये सीनिक व्यूज़ जो है यू नो दिस इज़ मच बेटर। तो प्लान हमारा US की ट्रिप का ये है कि 2-3 जगह विज़िट करेंगे। न्यूपोर्ट, रोड आइलैंड बड़ी खूबसूरत जगह है, इंशाल्लाह वहाँ पे जाएंगे। मैनहट्टन, न्यूयॉर्क, पॉपुलर हलाल फूड्स वो ट्राई करेंगे। सो इट्स गोना बी ए गुड ट्रिप फॉर अ फ्यू डेज़ एंड मुझे उम्मीद है कि आपको भी सब वीडियोस अच्छी लगेंगी। ये छोटा सा एक टाउन है बीच में, और आपको आइडिया हो जाएगा कि यू नो हाईवे के बीच में भी लाइक यहाँ पे आप कहीं भी चले जाएं आबादी है। और कनाडा की तरह नहीं है कि आप 1.5 घंटा के जाएँ तो अगला शहर जो है वो काफ़ी दूर है और उसके बीच में कोई भी आबादी नहीं होगी। यहाँ पे आपको मुसलसल आबादी होगी और टाउन्स हैं उनके पास, करीब में बड़े शहर हैं। तो यहाँ पे देखें तकरीबन सब कुछ मिल जाएगा। ये जो रोड है ये बहुत खूबसूरत है, इस पर मैं कई दफ़ा गाड़ी में आया हूँ, बट फर्स्ट टाइम ऑन अ मोटरसाइकिल। क्या खूबसूरत रोड है यार, दोनों तरफ ग्रीनरी, दरख्त लगे हुए हैं रोड के किनारे और स्मूथ ट्रैफिक है। मैं एक दफ़ा यहाँ पे रात को आया था और लोग ऐसे पागलों की तरह चला रहे होते हैं कि, लेकिन ऑब्वियसली जो लोकल्स हैं जो रहते हैं इस एरिया में उनको पता है कि एग्जैक्टली हर टर्न कहाँ पे है। लेकिन रात को अगर आप कभी यहाँ से आएँ और कोई स्ट्रीट लाइट्स नहीं है और यू नो अभी तो शुरू है इसका रोड का, आगे जाके ये बिल्कुल रेस ट्रैक की तरह के टर्न होते हैं, लेफ़्ट राइट और काफ़ी शार्प टर्न्स हैं। तो दिन में इट्स अ वेरी नाइस राइड, बट आई वुडंट राइड हियर इन आफ्टर डार्क और ड्यूरिंग द विंटर। तो राइड एंजॉय करते हैं एंड आई होप के यू एंजॉय द राइड अलोंग टू। चेक करें यार क्या सीन है, पीछे लेक थोड़ा सा नज़र आया, देखते हैं अगर आगे कोई ओपनिंग है और उसका व्यू नज़र आए। क्या चला लेता हूँ यहाँ से।
चलो $15 on the last pump over there. Yeah, thank you. चेक करें यार क्या सीन है, ज़बरदस्त माशाल्लाह है, ज़बरदस्त सीन नहीं, ज़बरदस्त रोड, आज मौसम भी बहुत कमाल का है। ये एक छोटा सा टाउन आया बड़ा खूबसूरत, और ये देखिए सिंगल लेन रोड्स हैं, बड़ी बेहतरीन है राइड करने के लिए, कोई ट्रैफिक नहीं, कुछ नहीं, really nice, beautiful, seems like a countryside but it's not, it you know यहाँ पे लगातार आपको पॉपुलेशन मिलेगी, पर ये कि अगर आप मेजर सिटी से बाहर निकलते हैं तो ट्रैफिक का इतना सुकून है कि आपको बाइक या गाड़ी चलाने का ज़रा मज़ा आएगा। But as soon as you start going towards a major city, for example न्यूयॉर्क की तरफ अगर जाएंगे तो आपको बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक, obviously which is understandable, वहाँ की आबादी इतनी ज़्यादा है, but this is really really nice, look at this, क्या रोड है, एंड हो गया। लेफ्ट साइड पे कोई, मेरे ख्याल से उसके पीछे एक रिवर चल रहा है, बड़ा ज़बरदस्त, दोनों साइडों पे काफ़ी दरख्त हैं, सिंगल लेन, इस तरह की रोड पे चलाने का मज़ा आता है। तुम फाइनली घर पहुंच गए। इट वाज अ वेरी गुड राइड, बॉर्डर क्रॉसिंग और नायग्रा ऑन द लेक के पास राइड करके, स्पेशली ऑन द मोटरसाइकिल। मैंने पहले कोई बॉर्डर क्रॉसिंग नहीं की, तो उस लिहाज से बड़ा ज़बरदस्त एक्सपीरियंस रहा। आपने फिर बाकी देखा है कि जो द होल एरिया, एवरीथिंग इज़ सो ब्यूटीफुल। यूएस में आके जो लोकल रोड्स पे, तो आई होप कि आपने ये वीडियो एंजॉय की होगी। पर अब थोड़ा सा न्यूयॉर्क एक्सप्लोर करेंगे, कनेटिकट में कुछ जगह वो देखने वाली हैं, तो नेक्स्ट वीडियोस में इंशाल्लाह आपसे वो शेयर करूँगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, एंड मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफ़िज़।